अरे यार अलवर जा रही हो जो बस में बैठी हो जो वो कोई आ रही है तो नदी तगड़ी आ रही है भरतरी की नदी दोनों तरफ से साधन आना जाना बंद ಜೋಳಿ ಬಿ ಹರಿಸಿಗೆ हाँ या काले का क्या कोई पानी था पानी चेंज हो जाओ ये कालो कालो पानी आओ तो वह साफ आओ लाल हो जाओ हाँ ललवास में हो जाओ बूढ़ा कलर हाँ ये तो बहन तो और कल का क्या पानी पानी में पड़ रहा है